हरियाणा में अभी भी बारिश से राहत मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही है। 6 जिलों में फिर से बारिश का अलर्ट जो है जारी कर दिया गया है। लगातार हरियाणा में भी मानसून का कहर देखने को मिल रहा है और आज भी जो है 6 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं आने वाले 3 दिनों तक जो है हरियाणा में बारिश का कोई भी अलर्ट नहीं है। आज भी 6 जिलों के कुछ क्षेत्रों में जो है हल्की बारिश हो सकती है, इसका पूर्वानुमान लगाया गया है। हालांकि लोगों को राहत भी मिलेगी। आने वाले 3 दिनों तक बारिश के कोई भी आसार नहीं है। लोगों के लिए राहत भरी खबर है कि लोगों को अब बारिश से राहत मिल जाएगी।